तो गाइस अभी हमारा सेटअप रेडी होने में थोड़ी दिक्कत आ रही है। मैं अपनी तरफ से रेडी हूँ, टाइम पर मैं आ चुका हूँ, लेकिन अभी तक साउंड नहीं आई है। बच्चे सारे वेट कर रहे हैं कॉलेज के। मैं हूँ इस समय SGD यूनिवर्सिटी में, और उसके बाद देखते हैं कि ये शो बहुत अच्छा जाता है या कैसा जाता है, क्योंकि गाना लूप पर है। साउंड आने का मैं वेट कर रहा हूँ। आ जाएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो देखते हैं कब तक नहीं आता। मैं स्टेज खाली होने का वेट कर रहा हूँ। स्टेज खाली हो जाएगा तो मैं स्टार्ट कर दूँगा। जब तक स्टेज खाली नहीं होगा, स्टेज की हालत आप देख सकते हैं, दिखाओ, तब तक हम स्टार्ट नहीं करेंगे। और ये हमारा स्टेज खाली होने वाला है। जैसे हमारा स्टेज खाली हो जाएगा तो हम स्टार्ट कर देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी तक स्टेज खाली नहीं हुआ है। Okay, what's wrong with the sound? Please check the sound. Guys, are you ready for the music? इस शो को थोड़ा जानदार बनाएंगे। थोड़ी साउंड की दिक्कत है, साउंड का शोर कम हुआ है, लेकिन हमारा शोर खत्म नहीं होना चाहिए गाइस। कम ऑन गाइस, मेक सम नॉइज। नहीं क्या कर दिया तुमने, साउंड चेक ही नहीं किया। जब से कमाल हो गया, बहुत कमाल हो गया। मेरा ही जलवा इंडिया मेरी करके हो। मैं हूँ बच्चा, मैं हूँ बच्चा, मैं हूँ बच्चा। मेरे प्यारे भाई नीचे आ जाओ प्लीज। कौन मोगली मत बनो, नीचे आ जाओ। मैं सोच रहा था 5 मिनट आपके लिए और बजाऊंगा। अरे यार मोगली मत होना यार, टार्जन आ गया यहाँ पे। ऑलराइट, ऑर्डर आ गया, बंद करते हैं। Alright guys, thank you so much for being here. Showing your base माफिया थोड़ी दिन और चलता, लेकिन डेकोर मेंटेन नहीं किया गया। पर वैसे ही है करना। परमिशन नहीं दी गई है क्योंकि लोग थोड़ा सा डेकोरम मेंटेन नहीं कर रहे थे, मोगली बन रहे थे, पोज पे चढ़ रहे थे। इस वजह से हमने म्यूजिक बंद कर दिया है। देखते हैं क्या होता है। लास्ट टाइम की रिक्वेस्ट आती है तो चलाते हैं, नहीं तो बंद करते हैं। खत्म। गाना एक बनवा दे। चलवा दो
say base, you say mafia. Base. Base. सबका बेस्ट यही है। Put your hands up! Put your hands up! Put your hands up! 3, 2, 1, let's go! अगर मजा आए तो एक बार तालियों से बड़ा कर दो यार। बेस माफिया एस यूनिवर्सिटी, एक बार अपने सारे शोर मचा दो। Thank you so much, Base Mafia. Thank you so much. You literally saved us. We loved it. We love you. And had a Base Mafia. It was a great show and like पूरा माहौल सेट हो गया and अब next time और बड़े सेटअप पे और बड़ा गेम खेलेंगे and thank you so much Base Mafia, thank you so much। तो हमारा फेस्ट बहुत अच्छा गया और सबको बहुत मज़ा आया, मुझे भी बहुत मज़ा आया। देखते हैं हमारे आने वाले फेस्ट कैसे रहेंगे। तो भी था बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। साउंड में थोड़ी दिक्कत आई, अगली बार ध्यान रखेंगे, साउंड चेक पहले ही कर लेंगे। हमेशा पहले ही होता है बट इस बार थोड़ी जल्दबाजी हो गई, जल्दबाजी से देर बची। तो इवेंट बहुत अच्छा रहा और मेरे पैर में बहुत दर्द हो रहा था बट अब ज़्यादा हो रहा है। इवेंट के दौरान नहीं हुआ, साउंड बंद हो गई बहुत बार। उसके बाद सेटअप रेडी नहीं था, जब मैं पहुंचा तब सब कुछ मेरे सामने हुआ। थोड़ा मूड ऑफ हो गया था लेकिन मैं कहा आए हैं तो धूम मचा कर जाएंगे और धूम मचाई। बहुत अच्छे से एंटरटेन किया लोगों को और दर्द वगैरह सब भूल भाल के मैंने परफॉर्म किया, लोगों को मज़ा आया। ब्लॉग में आप देख ही चुके हैं कि कैसा लगा, लोगों का रिस्पॉन्स कैसा रहा। बाकी ये सारे लाइफ के एक्सपीरियंसेस हैं, कुछ परफेक्ट नहीं होता, बेहतर बनाना पड़ता है और मेहनत करते रहना हमेशा। और ईश्वर डीजे बेस माफिया बहुत मज़ा आया आज के दिन और मिलते हैं अगले ब्लॉग में, अगले इवेंट में। अगली डेस्टिनेशन हमारी क्या होगी मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी होगा कुछ मसालेदार और कुछ रंगीन ही होगा, मज़ा आएगा। ऑलराइट गाइस, ईश्वर डीजे बेस माफिया।